बिल्ली और कुत्ते की कार यात्रा। बिल्ली और कुत्ता अच्छे दोस्त थे। एक दिन उन्होंने सोचा कि क्यों ना कार चलाकर जंगल घूमने जाए। कुत्ता ड्राइविंग सीट पर बैठा और बिल्ली ने नक्शा पकड़ लिया। रास्ते में बिल्ली ने मुड़ने के निर्देश दिए और कुत्ता उत्साह से कार चलाता रहा। अचानक रास्ता बंद मिला तो बिल्ली ने तेजी से नया रास्ता खोज लिया। दोनों हंसते मुस्कुराते आगे बढ़े और सुंदर झील तक पहुंच गए। वहां बैठकर उन्होंने पिकनिक मनाई। वापसी में दोनों ने तय किया कि हर हफ्ते ऐसी रोमांचक यात्रा करेंगे।